हेलो गाइस, मेरा नाम है तरुण और ये हमने बनाया है एक स्पॉट वेल्डिंग मशीन। इसे मैंने बहुत सारे कैपेसिटर की मदद से बनाया है और इसे मैं 12 वोल्ट दे के चलिए इसे मैं चला कर दिखाता और एक लिथियम बैटरी को स्पॉट वेल्डिंग करके दिखाता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैंने इसे बोर्ड में लगा दिया और चलिए इसे चालू कर देते हैं। गाइस अभी ये देख सकते हैं ये मशीन चालू हो गया है और चलिए मैं इसे स्पार्क करके दिखाता हूँ। इस पर नहीं हो रहा गाइस, चलिए मैं इसे बैटरी पे करके दिखाता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये स्पार्क हो रहा है, लेकिन इससे कुछ हो नहीं रहा क्योंकि हमें और बहुत सारे कैपेसिटर चाहिए। तो अगले वीडियो में मैं और कैपेसिटर लगा के इसे पावरफुल बनाऊंगा। तब तक के लिए बाय बाय।